इसके अंदर MediaTek का सबसे नया प्रोसेसर है जो पहली बार हम ट्राई करेंगे। मैंने एक्साइटमेंट बचा के रखी है, सामने खोलेंगे। ओह, ये अलग सा तो लग रहा है भाई। ये हमारा स्मार्टफोन है, इसको एक टाइम रखते हैं साइड में। ये मोटी मोटी पुस्तकें आ रही हैं, इसमें सिखाया जाता है फोन के बारे में। मैं नहीं करता पढ़ाई भाई। यहाँ पे हमारी केबल के साथ ये फ्री मिल रहा है। 3.5 mm का भाई पोर्ट मिल रहा है। एक अंगूठी भी मिल रही है, जैक कर रहा था। एक पिन है, केबल अच्छी है, मोटा करंट लेके जाएगी। चार्जर यहाँ पे भाई ऑरेंज का रखा है, और इसमें भाई पिछली बार से चार्जिंग अपग्रेड कर दी। 120 वॉट की चार्जिंग लगा दी भाई। 120 है तगड़ी, बट ऐसा कभी बार कंपनी करती है ऐसे चार्जिंग बढ़ा के बैटरी थोड़ी कम कर देती है। वो भी चेक करता हूँ मैं भाई। कवर मिल रहा है इसके साथ स्टैंडर्ड सा, खुश हूँ कवर मिल रहा है। बट भाई ऑफ कोर्स हम तो स्किन लगाते हैं, लेस डॉट शॉप, बड़ी बड़ी टेक्सचर्स। बट भाई फाइनली ये है iQOO का नया Neo 7।